थोड़ा बहुत ट्रैफिक हमको मिलेगा क्योंकि अभी रात होने की तैयारी है, ठीक है। आप लोग देख सकते हो शाम का वक्त है और हमने कैबिन लाइट्स ऑन रखी है। हम लोग चाहे तो कैबिन लाइट्स ऑफ कर सकते हैं। ये देखो, ये हमने कैबिन लाइट ऑफ कर दी, लेकिन थोड़ी देर के लिए अभी हम लोग चालू रखेंगे। बस ड्राइवर वैसे रात को कैबिन लाइट ऑफ ही रखता है, लेकिन अभी रात हुई नहीं है तो हम लोग कैबिन लाइट ऑन रखेंगे। अगर आपको भी इसी तरह के गेम्स को अपने मोबाइल में खेलना है तो आज मैं पूरा प्रोसेस बताता हूँ कि कैसे खेले। उसके लिए आपको मेरी प्रोफाइल में जाना है, वहाँ आपको ये वेबसाइट में जाना है, वहाँ आपको ढेर सारे गेम्स मिलेंगे। जो भी आपको पसंद आए वो खेल लीजिएगा। धन्यवाद।